कतारगांव सूरत में रहने वाला हूँ और जयंती भाई वसानी मेरा नाम है। और बाद में मेरे को खराटे का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था और श्वास में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था और नाइट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पड़ गया था, मैं सो जाता हूँ तब जो मैंने ऑपरेशन किया है तब बाद मेरे को बहुत अच्छा हो गया। बाद में अभी आपको कराटे आते हैं? खराटे अभी नहीं आता है, खराटा अच्छा हो गया है सब। और सर्दी वर्दी नाक बंद? सर्दी का कुछ नहीं होता है मेरे को अभी। आप बताइए, इनको अभी कराटे आते नहीं आते? ना नहीं आते खराटे। पहले कितने आते थे और पहले सांस कैसे પહેલે अटकती તો थी? શ્વાસ ઓર ખરાટે બંને આવતું હતું, પણ અત્યારે આવતું નથી। નાકમાં શ્વાસ બરોબર લેવાય છે અને ખરાટે જે શ્વાસ બંધ થતો તો એ બંધ નથી થતો અત્યારે। બહુ સારું રિઝલ્ટ છે તમારું સર।